भाई ओरिजिनली इंडिया से ब्रीड आई है, ठीक है। बाकी कोलंबिया गई है, सही है। कोलंबिया से फिर अमेरिका आई थी। अच्छा, ये असल नस्ल कहाँ की है? ये इंडिया की ब्रीड है। ये असल नस्ल वही इंडिया से आई है, फिर अमेरिका में आई है। अमेरिका ने इसको और रिफाइन किया है ओवर द ईयर्स। इन्होंने ब्रीडिंग कर करके अमेरिकन ब्राह्मण इन्होंने बनाया। जो सबसे आगे वाला है उसकी एज है 3 ईयर्स, 3 साल का है वो। और वो है डिज़ाइनर, रोजो डिज़ाइनर 4128 का बच्चा है वो। तो इनकी नॉर्मल पलाई हुई भी है, बस जैसे आप अपने बाड़े में पालते हैं नॉर्मल वनडे पे, उस पर ही ऐसे। तो ये महीने का कितना एवरेज होता है? महीने का तो कुछ नहीं आता होगा, क्योंकि लॉट में पलते हैं। अच्छा। और जहाँ सारा माल खाता है ये भी खाता है, तो नियर टू नथिंग आता होगा। मतलब आप जैसे वो जो आप देखते होंगे हैवी पलाई आती है और एक वो नहीं आता है। ये एज अ ब्रीड सेल हो रहे हैं, इनकी ब्रीड है, इनकी क्वालिटी पे सेल होंगे, इनके मोटापे पे और स्किन के अंदर जो आपको फ़र्क पता चलेगा। इसके चमड़ा पकड़े, उनका इतना मोटा चमड़ा होता है। हाँ। ये डिफरेंट है। आइडेंटिफिकेशन इसकी ये है कि आप देखें, ये जो इसकी कमर है ना, बिल्कुल सीधी है, सलामी से पीछे दुम तक। हाँ। बिल्कुल सीधी है, बनाना स्पिन नहीं है, खड़ी है। कमर इसकी बिल्कुल खड़ी होगी सीधी, और इसके जो पैर हैं पीछे से बिल्कुल खड़े होंगे। लेकिन फेस से भी आपको पता चल रहा है, कान है लंबे होते हैं, थोड़े से रोल होते हैं, आगे गिरते हैं। और शक्ल में ये जो चीज़ें, गोडे जो होते हैं थोड़े और बड़े बड़े होते हैं, तो मतलब आपको डिफरेंट शेप लगती है। कोई भी अभी किसी के पास भी ब्राह्मण प्योर नहीं है। प्योर में मतलब आप 100% कह रहे हैं? 100% मुश्किल है, क्योंकि ये सीमन से बनते हैं सारे, तो वो तो मुश्किल है। तो डायरेक्ट आप इम्पोर्ट नहीं कर सकते। इम्पोर्ट का मुझे इतना इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली नहीं कर सकते होंगे, वरना अभी तक इतने बड़े बड़े लोग हैं, कर